मरुद्रा न्यूज़ 24/7 में आपका स्वागत है। जय माता जी की खमागणी। जैसलमेर से बहुत ही दुखद खबर। जैसलमेर रियासत के पूर्व महारावल महाराजा ब्रजराज सिंह का 52 वर्ष की आयु में सोमवार को दिल्ली के मेदांता अस्पताल में निधन हो गया। गुरुवार को उनकी तबीयत खराब होने पर जोधपुर से एयर एम्बुलेंस के जरिए दिल्ली शिफ्ट किया गया था। उनके लीवर में तकलीफ थी और जोधपुर के डॉक्टरों ने उन्हें लीवर ट्रांसप्लांट की सलाह दी थी। जैसलमेर के पूर्व महारावल को पेट में तकलीफ होने पर पूर्व में जोधपुर के एक निजी अस्पताल में भर्ती कराया गया था। यहाँ डॉक्टरों ने उनकी जांच कर पाया कि उनके लीवर में खराबी है और ट्रांसप्लांट करना आवश्यक है। इसके बाद एयर एम्बुलेंस के जरिए उन्हें दिल्ली के मेदांता अस्पताल ले जाया गया, जहाँ पर सोमवार को उनका निधन हो गया। 52 वर्षीय पूर्व महारावल के परिवार में पत्नी राजेश्वरी देवी, 2 पुत्र कुंवर चैतन्य राज सिंह भाटी और जन्मेजय राज सिंह भाटी है। ब्रजराज सिंह जी का जन्म 31 नवंबर 1968 को जैसलमेर में हुआ था। ब्रजराज सिंह जी की शादी 28 जनवरी 1993 को नेपाल के महाराजा सहदेव शमशेर जंग बहादुर की पुत्री राजेश्वरी देवी के साथ हुई थी। सोनार दुर्ग का आज ध्वज झुकाया गया और जिले में शोक की लहर। आज फिर एक राजपूताना का सूरज अस्त हो गया। मैं वैद्यराज गिरिराज उपाध्याय 20 वर्ष से अधिक आयुर्वेदिक प्रैक्टिस कर रहा हूँ। कई मार्केट में मेडिसिन्स आई है, कई फूड प्रोडक्ट्स आए हैं, लेकिन इन दिनों में इम्यूनिटी के लिए एक ये नालंदा हेल्थ केयर वालों का वज्रास्त्र आया है। मेरे को लगा कि इसके परिणाम अच्छे हैं और इसमें जो क्रूड फाइबर्स हैं उनका रिजल्ट श्वसन संबंधी बीमारियों में भी अच्छा है। दूसरा सबसे बड़ी बात है कि इसमें कोई हैवी मेटल्स नहीं है। हर्ब्स के नाम पे बहुत मार्केट में प्रोडक्ट है, लेकिन ये जो हैवी मेटल्स है ये ज़मीन जिस भूमि पे पैदा होती है हर्ब्स उस पे डिपेंड करता है। और इसकी जो इन्होंने रिपोर्ट बताई है मेरे को कंपनी वालों ने, इन्होंने जांच अच्छी उस पर करवाई है, तो इन्होंने कहा कि इसमें हैवी मेटल्स नहीं है। मैंने देखा है, ये सबसे अच्छी चीज़ है और मैं इसको रिकमेंड करता हूँ कि अगर इसको यूज करें 15-20 दिन तो ठीक है। आप भी एक बार लेके देखें, ठीक रहेगा।